हमारा अगला वर्ड है इनरोड। तो ये एक नाउन है, यानी कि संज्ञा। और इसका मतलब क्या होता है? सिंपल है, इसका मतलब है प्रोग्रेस करना या किसी चीज में सफलता पाना। सोच के देखिए, जब आप किसी कॉम्पिटिटिव फील्ड में एंटर करते हैं और सक्सेसफुल होते हैं, बस उसी प्रोग्रेस को, उसी सफलता को हम इनरोड कहते हैं। बेसिकली प्रगति करना या अपनी पहचान बनाना। अच्छा, इसको और अच्छे से समझने के लिए एक एग्जाम्पल देखते हैं। सेंटेंस है, ए स्मॉल स्टार्टअप इज मेकिंग सिग्निफिकेंट इनरोड्स इनटू द स्मार्टफोन मार्केट डोमिनेटेड बाय लार्ज कॉर्पोरेशंस। तो इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये है कि एक छोटी सी नई स्टार्टअप कंपनी स्मार्टफोन मार्केट में, जहां पहले से ही इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, वहां अपनी जगह बना रही है, काफी अच्छा प्रोग्रेस कर रही है। तो यहां इनरोड्स का मतलब हुआ मार्केट में सक्सेसफुली अपनी पहचान बनाना। ग्रेट। चलिए एक और एग्जाम्पल से इसको पक्का करते हैं। सेंटेंस है, द न्यू रिसर्च इज मेकिंग इंपॉर्टेंट इनरोड्स इनटू अंडरस्टैंडिंग कॉम्प्लेक्स ब्रेन डिसऑर्डर्स। यहाँ पर इसका मतलब है कि जो नई रिसर्च हो रही है उसकी वजह से दिमाग की जो कॉम्प्लेक्स बीमारियां हैं उनको समझने में काफ़ी प्रोग्रेस हो रहा है, एक इम्पॉर्टेंट ब्रेक थ्रू मिल रहा है। तो देखा आपने, यहाँ इनरोड्स का मतलब प्रोग्रेस या ब्रेक थ्रू से है। अच्छा, अब एक थोड़ा सा अलग एग्जाम्पल देखते हैं। कभी कभी इनरोड्स का यूज प्रोग्रेस ना होने को भी दिखाने के लिए होता है, जैसे इस सेंटेंस में, द सोशल मीडिया कैंपेन मेड फ्यू इनरोड्स विद ओल्डर डेमोग्राफिक्स। इसका मतलब सिंपल है कि जो सोशल मीडिया कैंपेन था वो बुजुर्ग लोगों तक, यानी ओल्डर जनरेशन तक अपनी पहुंच नहीं बना पाया, वो उनके बीच पॉपुलर नहीं हुआ। तो जब हम कहते हैं फ्यू इनरोड्स, इसका मतलब है बहुत ही कम प्रोग्रेस, या आप कह सकते हैं ना के बराबर सफलता। तो अब सवाल यह है कि क्या ये वर्ड रियल लाइफ में यूज होता है? बिल्कुल, न्यूज में तो बहुत यूज होता है। देखिए, यहां रॉयटर्स न्यूज की एक हेडलाइन है, ईवीज मेक मेजर इनरोड्स इनटू ट्रेडिशनल यूएस ऑटो मार्केट। इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यानी ईवीज जो ट्रेडिशनल ऑटो मार्केट है ना, उसमें तेजी से अपनी जगह बना रही हैं, वो बहुत पॉपुलर हो रही हैं और मार्केट शेयर ले रही हैं। ओके, चलिए अब अपनी वोकैबुलरी को थोड़ा और स्ट्रॉन्ग करते हैं। स्क्रीन पे देखिए, लेफ्ट साइड में है इसके सिनोनिम्स, यानी ऐसे वर्ड्स जिनका मतलब इनरोड जैसा ही है। वर्ड्स जैसे एडवांस, प्रोग्रेस, ब्रेक थ्रू, इंक्रोचमेंट। इन सब का मतलब है आगे बढ़ना, तरक्की करना, राइट? और अब राइट साइड में देखिए, यहां है इसके एंटोनिम्स, यानी इसके ऑपोजिट वर्ड्स, जैसे कि रिट्रीट, विड्रॉल, सेटबैक और रिग्रेशन। इन सब का मतलब हुआ पीछे हटना या किसी चीज में फेल हो जाना। इजी है ना? बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हैप्पी लर्निंग, बाय बाय।